मॉर्निंग एवरीवन। मुझे फ़ीवर हो गया है, आज स्कूल नहीं गई हूँ और फ़ीवर के कारण साथ ही मुझे रेशा भी काफ़ी हो गया है, जिसके लिए मैं स्टीम ले रही हूँ। और ये परफेक्ट वे है अपने अंदर से कफ़ को दूर करने का। आपको बस इनहेल करना है, अच्छे से स्टीम जो है आपके अंदर जानी चाहिए। आप ये देख सकते हैं, ये स्टीमर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है। हम तो घर में सब स्टीम लेते हैं, बच्चों को तो वेदर चेंज होने के साथ ही हम शुरू करवा देते हैं स्टीम लेनी। मेडिसिन के साथ साथ तो ये रामबाण का काम करती है। मैं तो सुजेस्ट करती हूँ कि अपने घर में अपने बच्चों को, बड़ों को आप विंटर सीज़न में स्टीम ज़रूर दें, बहुत बेनिफिशियल रहेगी।